एक लहर, एक शार्क और पिता की हिम्मत की परीक्षा हुई। एक सुनहरी सुबह मीमी, नन्ही बिल्ली, चमकते समुंदर के किनारे खेल रही थी। वो हंस रही थी जब लहरें उसके पैरों को गुदगुदा रही थीं। लेकिन अचानक पानी के नीचे एक काली परछाई हिली। एक विशाल शार्क की पंख लहरों को चीरते हुए आगे बढ़ रही थी। मीमी ठिठक गई। शार्क और करीब आ रही थी। उसी पल उसके पापा समुंदर में कूद पड़े। दिल जोर से धड़क रहा था। पापा ने मीमी को लकड़ी के तैरते टुकड़े पर धकेल दिया और अपने शरीर से ढाल बना लिया। पूरी ताकत से मुकाबला किया। आखिरकार शार्क गहरे नीले समुंदर में गायब हो गई। मीमी कांप रही थी। फिर उसने अपने पापा को कसकर गले लगा लिया। समुंदर फिर शांत हो गया।